देख सकते हैं, मैं अभी गैस चार्जिंग करने आया हूँ। ये वाला एसी है हमारा हिटैची का, देख सकते हैं। इसमें क्या दिक्कत थी, इसमें बस हाफ का फ्लेयर नट जिसने भी लगाया था वो ढीला रह गया था, मैंने उतारा है। अब वो फ्लेयर नट भी फट चुका है, इसलिए इसमें थोड़ा पाइप लगा के थोड़ा बढ़ाना है बस। फिर इंडोर टांगना है हमारा, ये रहा इंडोर हमारा हिटैची का डीसी इन्वर्टर। बाकी जिस भाई को भी काम करना हो बताए मुझे, कांटेक्ट करें।